everyone, welcome back to my channel. Well, if you're new here, let me tell you, मेरा नाम उन्नति है and आज मैं करने वाली हूँ एक product review about Skin Science. So this brand has launched with their new collection, which is the Amazon Rainforest collection. I just realized. So मैंने आज neon color का top पहना हुआ है and इनका जो product range है, it all starts with the green vibes. So it's like the Rainforest collection from Wow Skin Science. So let's get started. Rainforest collection में बहुत सारे products हैं, फेस वॉश, फेस स्क्रब, हेयर मास्क, बहुत बड़ी रेंज है. तो सबसे पहला प्रोडक्ट जो मैं आपको बताने वाली हूँ वो ये है, विच इज़ द वाओ स्किन साइंस फेस वॉश. एंड इसका बेस्ट पार्ट है कि इसमें रेड वोल्केनिक क्ले है. इसका नाम Amazon Rainforest कलेक्शन क्यों है? पहली बात, दे आर यूजिंग रेड वोल्केनिक क्ले जो ब्राज़ील में एक जगह है Amazon Rainforest. सो वहाँ पे ये क्ले पाई जाती है एंड इन्होंने इन प्रोडक्ट्स में डाला है. सो दिस फेस वॉश इज स्पेसिफिकली रियली अमेजिंग फॉर एजिंग. और इस पर लिखा हुआ है कि ये ऑल स्किन टाइप्स के लिए है. इसमें और भी प्रोडक्ट्स हैं जैसे एलोवेरा एक्सट्रैक्ट, और एलोवेरा एक्सट्रैक्ट इन्होंने इसलिए डाला है ताकि हमारी स्किन पे कोई भी रेडनेस या कोई भी इन्फ्लेमेशन होती है तो उसको सूट कर पाए. नेक्स्ट प्रोडक्ट दे हैव एडेड इज़ विटामिन B5. और विटामिन B5 जो होता है इट इज़ रियली बेनिफिशियल फॉर मॉइस्चराइजेशन ऑफ द स्किन. तो जब आप इस फेस वॉश को यूज़ करोगे तो आपकी स्किन ऑटोमेटिकली मॉइस्चराइज फील करेगी एंड ऐसा नहीं लगेगा कि आपकी स्किन बहुत ड्राई हो गई है, जो हमें जनरली नॉर्मल फेस वॉश यूज़ करने के बाद लगता है. एंड इन्होंने इस प्रोडक्ट में विटामिन E भी डाला है जो हमें प्रोटेक्ट करती है स्किन डैमेजिंग रेडियंस से. फॉर एग्जाम्पल सन हो गया, UV रेज हो गई सन की, UVB रेज हो गई. एंड आई थिंक दिस प्रोडक्ट इज़ अ ग्रेट लॉन्च. सो लेट्स गेट स्टार्टेड विद द रिव्यू. गाइज, ये तो है प्रोडक्ट की पैकेजिंग एंड इसके अंदर हमारा प्रोडक्ट आता है जो कुछ ऐसे टाइप का लग रहा है. अब मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगी कि इस प्रोडक्ट में कोई सिलिकॉन्स, कोई पैराबेन्स, कोई कलर और कोई सल्फेट एडेड नहीं है. एंड इट इज़ टू मेक योर स्किन मच मोर क्लियर, यूथफुल एंड टू हैव अ रेडियंट स्किन. प्रोडक्ट की जो क्वांटिटी है वो 100 ml है एंड इट इज़ गोना कॉस्ट यू 349 रुपीज़. प्रोडक्ट कुछ ऐसा लगता है. इस प्रोडक्ट की फ्रेग्रेंस बहुत अच्छी है एंड एज सून एज आई अप्लाइड इट ऑन माई फेस आई फेल्ट वेरी रिफ्रेश्ड. आफ्टर स्क्रबिंग इट फॉर अ गुड 1 minute, अब मैं इसको वॉश करने जा रही हूँ एंड लेट्स सी द रिजल्ट्स. सो गाइज, मैंने फेस वॉश कर लिया है एंड दिस इज़ हाउ माई स्किन फील्स. सो मेकअप पूरा उतर चुका है विदाउट इवन यूजिंग अ मेकअप रिमूवर, विच इज़ एब्सोल्युटली अमेजिंग. मेकअप यहाँ पे भी नहीं शो हो रहा, विच मीन्स दैट मेकअप बहुत अच्छे से उतर गया है. एंड द बेस्ट पार्ट इज़ दैट माई स्किन फील्स वेरी मच मॉइस्चराइज्ड एंड मेरे को ड्राइनेस बिल्कुल फील नहीं हो. सो गाइज, ओवरऑल आई वुड एक्चुअली रिकमेंड कि अगर आप अपनी 30s में चल रहे हैं, अपनी 25+ आपकी एज हो चुकी है, यू कैन एब्सोल्युटली गो फॉर दिस प्रोडक्ट इवन इफ़ यू आर मेल और फीमेल. दिस प्रोडक्ट इज़ एब्सोल्युटली अमेजिंग. मेरी स्किन इसके बाद मॉइस्चराइज फील कर रही है एंड यू नो द बेस्ट पार्ट इज़ कि इट इज़ फ्रॉम द Amazon Rainforest कलेक्शन एंड ये कुछ ऐसा नया है जो हमारी कंट्री में पहले किसी ब्रांड ने लॉन्च नहीं किया है. इट इज़ समथिंग विच इज़ न्यू. सो आई वुड रिकमेंड यू टू बाय दिस प्रोडक्ट. नीचे लिंक्स भी मेंशन है. तो ये प्रोडक्ट जो है अपनी प्राइस के अकॉर्डिंग एब्सोल्युटली इट इज़ अमेजिंग. इनफैक्ट फॉर व्हाट यू आर पेइंग यू आर गेटिंग मोर आउट ऑफ इट एंड यू गेटिंग अ क्लियर स्किन. एंड इसको रेगुलर यूज़ करने पे ही आपको अच्छे रिजल्ट्स आएंगे. सो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं नीचे. इफ़ यू लाइक द प्रोडक्ट, गो परचेज इट एंड डू ड्रॉप इन योर कमेंट्स इफ़ यू लाइक दिस वीडियो. बाय बाय.